दोस्तों, कफ अगर जमा हुआ है, नजला या जुकाम है, या गले के अंदर सरसराहट की आवाज आती है, गला दुखता है, गले में तकलीफ होती है, गले के अंदर सूजन है, तो आपको क्या करना है? छोटा सा बिल्कुल आसान सा तरीका बताऊंगा। अदरक घर में इस्तेमाल होता है, आपको क्या करना है? जरा सा टुकड़ा लें और मुंह में रख लें। शाम के वक्त में मुंह में रखने के बाद उसको चूसना है आहिस्ता आहिस्ता। आपको क्या करना है? 2 से 3 मिनट इस तरीके से करना है रोजाना 5 दिन। ये जो समस्या बनी हुई है गले की, कफ जमने की, सांस लेने में तकलीफ है, तो ये तमाम की तमाम समस्या खत्म हो जाएंगी। 4 से 5 दिन आप इसको इस्तेमाल करें।